गाइस वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग। कैसे आप सब लोग आ गया तो डांस ब्लॉग एक बारी और दोस्तों गाइस थोड़ा की हाल चाल सभी बढ़िया हो गए। बताओ गाइस कैसे हो सभी लोग। आज भाई मेरे घर पर आई है मेरी छोटी बहन चारी आई है आज मेरे घर पर। ठीक है मेरी छोटी बहन है ये। ओके गाइस और बताओ आप सभी का क्या हाल चाल। मैंने पिछले व्लॉग में आपको कहा था मेरे जो होली का सामान बच गया था वो मैंने दिखाया हो, आपने जरूर देख लिया होगा, पर आप मुझे सपोर्ट नहीं कर रहे हो। कोई व्यूज़ नहीं आ रहे हैं मेरे वीडियोस पर, कोई वीडियोस पर मुझे वो नहीं मिल रहे, व्यूज़ नहीं मिल रहे, व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं। किसी पे आ रहे हैं 7 व्यूज़, किसी पे 10 व्यूज़। मैं अभी तो पा भी रहा हूँ, अब तो व्लॉग भी पा रहा हूँ मैं, आप तो तभी भी मुझे सपोर्ट नहीं कर रहे हो। ओके गाइस तो आज मैं वैसे ही व्लॉग करने लग गया, कोई कुछ तो है नहीं है व्लॉग करने को। आप मुझे कमेंट करके बताया करो मैं अगला व्लॉग कौन सा बनाऊँ। मतलब ये व्लॉग में मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं क्या कहते हैं अगले व्लॉग में क्या करूँ, मतलब किसका व्लॉग बनाऊँ। ठीक है गाइस आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना मैं किसका व्लॉग बनाऊँ। और मेरी बहन खेल रही है। ठीक है गाइस और बताओ आप मैं किसका व्लॉग बनाऊँ, किस चीज़ का व्लॉग बनाऊँ। ठीक है गाइस और गाइस एक आपको चीज़ बतानी है मैंने, बताऊँ कौन सी। हमने एक नई फ्रिज पुराने व्लॉग में देखा होगा आपने, पुराने व्लॉग में हमारी रेड सी फ्रिज थी है ना। ठीक है वो फ्रिज हमने बेच गए और अभी हमने न्यू फ्रिज ली है। न्यू अभी आपको हम फ्रिज दिखाते हैं कौन सी फ्रिज है अपनी। देखो गाइस देखो गाइस ये है हमारी नई फ्रिज। आज आपको दिखाता हूँ फ्रिज अंदर से दिखाते हैं। देखो गाइस ये फ्रिज का पहला खाना, देखो कितनी बढ़िया फ्रिज है, ये नमी आई है कैलकुलेटर कंपनी। देखो गाइस और गाइस इसमें ये फंक्शन है, देखो गाइस इसमें ट्रे ऐसे करके बर्फ काट सकते हैं और फ्रिज में डाल भी सकते हैं। क्या गाइस देखो ऐसी फ्रिज है, आपको बढ़िया लगी हो तो ज़रूर बताना। क्या गाइस बढ़िया फ्रिज है, बताओ आप सभी। चलो आगे मिलते हैं। और देखो गाइस मैंने आपको फ्रिज सारे दिखा दिए। ये नई फ्रिज आई है, आपको ये लेनी हुई तो मुझे अभी तो रेट पता नहीं है, आपको लेनी हुई तो ले सकते हो है ना गाइस। ये नई फ्रिज है कैलकुलेटर कंपनी है, बिल्कुल सही है, मतलब ये अपने साइज मतलब साइज भी सही है, बिल्कुल अंदर से भी सही है, सारे खाने हैं। जे हमने मतलब आइस करके ना मतलब वाइट वो निकालनी हो, बर्फ़ निकालनी हो, सीधी बात कह रहा मैं, बर्फ़ निकालनी हो तो उसको ट्रे को हम जिस जो सी ट्रे होती है उसको ट्रे को ऐसे करेंगे ना, जो सी ट्रे है उसको ऐसे करेंगे वो बर्फ़ नीचे गिर जाएगी, हम बर्फ़ ले सकते हैं। और जो नीचे खाना है ना, खाना सा जिसमें बर्फ़ वो कर सकते हैं, हम नीचे गिर सकते हैं, उसमें हमने कुल्फ़ी रखनी हो तो कुल्फ़ी भी रख सकते हैं। देखो गाइस इतना बढ़िया फंक्शन है और ठीक है, मतलब सही है। चलो गाइस आपको व्लॉग बढ़िया लगा हो तो मेरे ब्लॉग को सब्सक्राइब। ओके गाइस आपको ये वाली वीडियो बढ़िया लगे हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। अपने भाई को फुल सपोर्ट करो, व्यूज़ बढ़िया आने चाहिए वीडियो पर। और मैं अगली वीडियो कौन सी बनाऊँ आप मुझे कमेंट करके बताना। जो उनसे भी क्या कहते हैं कहाँ से मेरी वीडियो देखते हैं लोग है ना, और लोग कहाँ से वीडियो देखते हो आप सभी लोग मुझे कमेंट करके बताना। चलो गाइस अब हम आपको अगले ब्लॉग में मिलते हैं। चलो गाइस बाय बाय टाटा सी यू गुड बाय।